बिहार के बरौनी जंक्शन में कोच और इंजन के बीच फंसा एक रेल कर्मी, जिसकी तुरंत तत्काल मौत हो जाती है, जिसका नाम अमर बताया जा रहा है। ज्यादा समझने के लिए आप ये वीडियो देखिए और देख के समझने की कोशिश कीजिए कि कैसे हुआ ये बड़ा हादसा। इस काम को करते हैं। ये वो ट्रेन होती हैं जिनमें इंजन ट्रेन के सिर्फ एक तरफ लगा होता है, एक ओर पर इंजन लगा होता है। जिन ट्रेनों में इंजन इस आधुनिक युग में भी इंसान मशीन को छोड़ के अपने जानबाजी में लगाकर रेल कोच और इंजन को हाथ से मिलाता है, जो कहीं खतरे से खाली नहीं है।